काश हेउची एमिति एक समस्या आपणकर सुखिला काश हेउ किंबा थंडारू आपन काश होइथाउ आपन को कष्ट बहुत जोर से होता है। आपन किछि खाइबा को इच्छा हुए नहीं आ बहुत कष्ट हुए राति निद भी होई न थाए। तेणु काश भली समस्या को दूर करने पई मु आपण मानको सहित आज एमिति किछि जिंस शेयर करी जहाँ आपण घरे तैयारी करी खाइबा द्वारा आपणकर काश तुरंत ठीक हो जाए। तेणु आसंतु आरंभ करिबा आजिर विषय वस्तु। तेणु आसंतु जानिबा आज प्रथम उपाय। 1 चमच अदा रस रे 1 चमच महू मिसांतु। एहाकू आपण सकाळे खाली पेटरे पियंतु। एहा खाइबा द्वारा आपणकर काश चुटकी रे गायब हो जाए। एहा पर आसंतु जानिबा द्वितीय उपाय। आपण गोटे कप पानी नियंतु। सेथिरे 1 चमच हलदी 1 चमच जुआणी पकई आपण फुटांतु। एहा फुटी अधे कप रहिले सेथिरे 1 चमच महू मिसांतु एवं एहा हल्का उषुम थिबा अवस्था रे आपण धीरे धीरे पियंतु। एहा पीवा द्वारा आपणकर काश समस्या दूर हो जाए। एहा पर आसन जानिबा तृतीय उपाय। रसुण रस रे आपण 1 चमच महू मिसांतु। एही मिश्रित को आपण सकाळे संध्या खाइबा द्वारा आपणकर काश समस्या गोटाए दिन रे ठीक हो जाए। या पर आसन जानिबा चतुर्थ उपाय। अलसी मंजी को भल भाव फुटे दियंतु एवं फुटी सारा पर यार पानी को काढ़ी आनंद गोटे कटोरी को आ सेथिरे 1 चमच महू 1 चमच लेंबू रस मिसाई यह पियंतु। यह पीवा द्वारा आपणकर काश समस्या तुरंत ठीक हो जाए। यह पर आसंतु जानिबा पंचम उपाय। 1 ग्लास पानी नियंतु सेथिरे 4टी लवंग मिसांतु। यह भल भाव फुटांतु। यह फुटी सारिबा परे एक कटोरी को काढ़ी आनंतु आउ सेथिरे 1 चमच महू मिसांतु। महू मिसाई आपण भल भाव फेंटी दियंतु। यह ठंडा हो जिबा परे यह पियंतु। यह पीवा द्वारा आपणकर काश समस्या तुरंत भल हो जाए। एहीपरि घरोई उपाय पाइबा पई आम चैनल को आपण सब्सक्राइब करंतु आउ एही वीडियोटी को कमेंट करंतु, लाइक करंतु एवं आपणकर निजर लोक मानक सहित शेयर करंतु। दर्शक बंधु रहिली, नमस्कार, जय जगन्नाथ।